Divya Sharma www.myfitnessbeauty.com। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूं खांसी का घरेलू इलाज, जो कि बहुत ही आसान तरीके से किया जा रहा है। खांसी का रामबाण इलाज अगर हम करना चाहते हैं तो वो अदरक के द्वारा ही किया जा सकता है। तो इस वीडियो में बताया जा रहा है कि अदरक को किस तरीके से यूज़ करना है ताकि खांसी दूर हो जाए। खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। ये तो हम सब जानते हैं। सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी, इसमें गले में दर्द होना, सीने में दर्द होना या सिर दर्द होना, ये स्वाभाविक सी चीज़ होती है। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हम खांसी से भी बच सकें और इन तकलीफ़ों से भी बच सकें, तो अदरक का बेस्ट यूज़ होता है खांसी में। तो अब हम जानते हैं खांसी को ठीक करने के लिए अदरक को किस तरीके से हमने यूज़ करना है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसमें यूज़ कर रहे हैं अदरक के साथ हल्दी और दूध। इसमें आपको 3 तरीके बताए जा रहे हैं। आपको बलगम वाली खांसी और सूखी खांसी के अलग अलग तरीके बताए जा रहे हैं। जो अदरक होती है, इसमें जो हमारे टॉक्सिन्स होता है, टॉक्सिन्स के जमाव को दूर करने का काम अदरक करती है। और हल्दी के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी बैक्टीरियल, एंटीवायरल गुण होते हैं, इसलिए ये हमारे अंदर के जो सिस्टम को ठीक करती है, यानी कि हमारे अंदर संक्रामक रोगों को फैलने नहीं देती। इसको आपने क्या करना है, दूध में आधा चम्मच के करीब क्रश की हुई अदरक लेनी है और उसे दूध में डाल लेना है। और इसमें आधा चम्मच के करीब ही आपने हल्दी लेनी है। आधा चम्मच से थोड़ा कम, यानी 1/4 चम्मच आपने हल्दी ले लेनी है। इसे आपने दूध में, दोनों चीज़ों को दूध में बॉईल कर लेना है और गुनगुना होने के बाद पी लेना है। ऐसा करने से बलगम वाली खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। अब बात करते हैं सूखी खांसी की। तो सूखी खांसी में आपने इसके साथ, यानी कि अदरक के साथ काले नमक का यूज़ करना है। आपने अदरक को छोटे छोटे पीसेस में काट कर उसके ऊपर काला नमक लगा लेना है और दिन में 3 से 4 बार ऐसे ही चबा लेना है। ऐसे करने से सूखी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। अब बात करते हैं दोबारा से बलगम वाली खांसी की। तो बलगम वाली खांसी का एक और इलाज है। आपने पानी लेना है 1 कप और इसमें क्रश की हुई आधा चम्मच के करीब अदरक को आपने बॉईल कर लेना है। इस ड्रिंक को आपने पी लेना है। दिन में 2 बार पीना है। जब भी आपको, दिन में 2 बार, सुबह और शाम तो पी लीजिए, लेकिन जब भी आपको खांसी फील हो तब भी ज़रूर पिएं। इसके साथ साथ आपको इसमें आधा चम्मच नींबू का जूस और आधा चम्मच आपने इसमें शहद ऐड ज़रूर करना है, ताकि गले में खराश फील ना हो, क्योंकि अदरक का थोड़ा टेस्ट जो होता है वो तीखे के करीब होता है। तो इसलिए इसमें इसके टेस्ट को सही करने के लिए अपने हनी ऐड कर रहे हैं। और जो जो लेमन है वो हमारे गले को ठीक करने का काम करता है। इसीलिए इन तीनों चीज़ों को मिक्स करना है। अदरक को, नींबू को और शहद जो मिक्स कर रहे हैं, वो जब हमने इसमें बॉईल करा अदरक को पानी में, जो काढ़ा तैयार हुआ, उसे फ्लेम बंद करने के बाद आपने इसमें नींबू और उसके बाद ही आपने शहद ऐड करना है, यानी फ्लेम के ऊपर आपने हनी ऐड नहीं करना। ऐसे इन तीनों तरीकों को फॉलो करने से आप सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी दोनों से बच सकते हैं। ये थी इन्फॉर्मेशन। सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी, उसको कैसे घरेलू तरीके से ठीक किया जा सकता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी, प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की इन्फॉर्मेशन, उसके अपडेट्स भी आपको मिलते रहें। मिलते हैं एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, सेम टाइम, यानी कि सुबह के 9 बजे। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, ऑलवेज बी हैप्पी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ओके, बाय।